हेलो बच्चों, हाउ आर यू? सब लोग बढ़िया, सब लोग ठीक? चलो, तो आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश प्राइमर. ओके, सो एवरीवन टेक आउट ऑफ योर इंग्लिश बुक एंड ओपन पेज नंबर 35. लेट्स गो. ओके, सो इन प्रीवियस क्लास हमने क्या पढ़ा था? साउंड ऑफ ओ, जिसमें था ओ पी, ओ टी एंड ओ जी. तो ओपी, तो आपको क्या करना है, पहले मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ. ओपी से ये 5 वर्ड्स जो हैं, ओके, पॉप, टॉप, कॉप, हॉप, मॉप, ये आपको अपनी कॉपी में लिखना है. देन उसके बाद आपको ओटी, जैसे रॉट, कॉट, पॉट, हॉट, डॉट, ये आपको लिखना है. एंड ओजी, लॉग, डॉग, फॉग, जॉग, ये आपको अपनी कॉपी में लिखना है. ओटी, ओपी, ओजी, ये आपको होमवर्क करना है अपनी कॉपी में. ओके, सो नाउ turn your page and open page number 35. OX, ये वो वर्ड्स है जिनमें O साउंड आते हैं. ओके, जैसे OX, ऑक्स, FOX, बॉक्स, FOX, फॉक्स, LOCK, लॉक, ROCK, रॉक, SOCK, शॉक, BOOK, बुक, COOK, cook, HOOK, hook, BOY, boy, JOY, joy, TOY, toy, NOSE, nose, ROSE, rose, BOAT, boat, COAT, coat, GROW, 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 crow, DOLL, doll, ROLL, roll, COW, cow, HOW, how, BOW, bow, ROW, row. ओके, सो ये आप इसको पढ़ते हुए, रीड करते हुए आप एक वीडियो बनाओगे और मुझे सेंड करोगे. इन सारे वर्ड में ओ साउंड आए हैं ना, तो ये क्या हो गए? सारे ओ साउंड वाले वर्ड हो गए. तो आप इनसे एक वीडियो बना के इसे रीड करते हुए आप वीडियो बनाओगे और मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे सेंड करोगे. ओके, सो डू यू होमवर्क एंड क्लिक द पिक एंड सेंड टू माय व्हाट्सएप नंबर. ओके, बाय बाय, वी विल मीट इन नेक्स्ट क्लास. बाय.